सो जब आप घाट्स में राइड कर रहे होते हो, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो ये धूप छाँव का खेल होता है। जैसे कि आप देख सकते हो, राइट, अभी यहाँ पे छाँव है, सडन धूप आती है, फिर ये वापस छाँव आ रही है। सो इसमें क्या होता है कि आपकी आइज़ के ऊपर बहुत स्ट्रेन आता है एंड यू नीड टू बी वेरी केयरफुल व्हेन यू आर राइडिंग योर बाइक, स्पेशली थ्रू द घाट सेक्शंस। आपका अटेंशन बहुत शार्प रहना चाहिए, योर फोकस शुड बी रेजर शार्प।